गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, टुडे वी आर गोइंग टू गो थ्रू आर नेक्स्ट चैप्टर ऑफ इंग्लिश। द टाइटल ऑफ द चैप्टर इज स्कूल फॉर सिंपथी। बिफोर वी गो इन टू द रीडिंग, आई वुड लाइक टू गिव यू अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ द चैप्टर सो दैट यू अंडरस्टैंड द लेसन ऑफ द चैप्टर बेटर। बट फर्स्ट लेट्स अंडरस्टैंड द टाइटल ऑफ द चैप्टर एंड इट्स मीनिंग। द टाइटल हैज द वर्ड सिंपथी इन इट। मीनिंग ऑफ द वर्ड सिंपथी इज शोइंग केयर, लव और पिटी toward other person. Typically, it is toward people who are differently abled or who are too poor to earn a living. But the feeling of sympathy is not present in all, and thus we have this lesson, which will show the meaning, the value of sympathy and care for others. In this story, there is a special school where children are taught not only the lessons of book, but the lesson of life, which is the most important lesson of all. One may learn to solve problems of books, but if you don't care for other humans, then what is the point of all that education? So first and foremost, be a good human being, and then be whatever your heart desires. Now, without wasting any time, let us start with a... I see some beautiful grounds, I said, and a lot of jolly children. But what surprises me and pains me too is that they are not all healthy and active. So, उन्होंने जब बाहर देखा तो उन्होंने बोला कि मुझे बहुत अच्छे ग्राउंड्स दिखाई दे रहे हैं और बहुत खुश बच्चे भी दिखाई दे रहे हैं, लेकिन मुझे इस बात से बहुत सरप्राइज और बहुत दुख हो रहा है कि वो सभी हेल्दी नहीं हैं और सभी एक्टिव नहीं हैं। As I came in, I saw small child being led about because of some troubles with her eyes. So now she is saying कि जब मैं स्टार्टिंग में आई थी तो मैंने एक बच्ची को देखा था, who was blind, और उनको कोई सपोर्ट कर रहा था, एक छोटा बच्चा जो उनको इधर से उधर लेके जा रहा था। एंड नाउ, और अब मुझे दिखाई दे रहे हैं टू मोर इन द सेम कंडीशन, दो बच्चे और जो नहीं देख सकते और एक बच्ची जो क्रचेज की हेल्प से चलती है। क्रचेज इज एन इक्विपमेंट दैट इज यूज्ड बाय पीपल हु आर क्रिपल्ड। क्रिपल्ड मींस दोज हु कैनॉट वॉक। सो जो अपने पैरों से नहीं चल सकते वो लकड़ी की मदद से विद अ वुड स्टिक दे वॉक। So those are called crutches. Just under the window, watching others play, she seemed to be crippled. वो बच्ची कैसी थी? Crippled थी. Again, crippled is a person that cannot walk on their own. A person whose legs do not work properly. Miss Beam laughed. Miss Beam हंसी और उन्होंने जवाब दिया, Oh no, she is not lame really. वो actual में lame नहीं है. This is only her lame day. ये सिर्फ उनका lame day है. Nor are those others blind, और वो दूसरे बच्चे भी blind नहीं हैं, it is only their blind day. Now, children, as we have activities in our school, this is our games period, this is our arts period, this is our activity day, sports day. In the same manner, in this school, there is a lame day for every student, there is a blind day for every student. On that day, what happens, we will learn as we go further, but keep in mind, those children are not actually blind and those children are not actually crippled. I must have looked very much astonished because she laughed again. और जब ये सुनने के बाद actually author जो writer है उनके face पे एक blank आ गया और काफी अजीब तरीके से वो उनका face behave कर रहा था, and the reason is because ऐसा कोई activity आज तक कहीं किसी उन्होंने देखी नहीं थी और ना ही सुनी थी। There you have an essential part of our system in a nutshell. Now the Miss Beam says कि ये हमारे system का एक essential part, most important part, एक बहुत important part. So the word meaning of the word essential is very important. And the word in above line there is a word astonished. Astonished means surprised and shocked. So she was shocked after listening to what Miss Beam was saying, कि this is only a lame day, this is only a blind day, और ये सुनने के बाद वो एकदम शॉक हो गई थी, and this is why Miss Beam laughed. There you have an essential part of our system in a nutshell. A nutshell is एक छोटे से तरीके से बताया जाए तो, in order to get these young minds to appreciate and understand misfortune, we make them share in misfortune too. Meaning of the word misfortune is bad luck. And appreciate means, appreciation means किसी को उत्साहित करना किसी अच्छी चीज के लिए. Understand means समझना. So, Miss Beam इन exercises के through बच्चों को ये समझाती हैं कि अगर कोई अच्छे से चल नहीं पाता तो उनको क्या problems हैं, अगर कोई अच्छे से देख नहीं पाता तो उनकी क्या problems हैं, और ये तभी समझ में आ सकता है जब
आप एक दिन के लिए एज अ क्रिपल्ड, एज अ ब्लाइंड, एज अ डेफ एंड एज अ म्यूट अगर आप रह के देखेंगे तभी आपको पता चलेगा कि क्या इश्यूज उनको फेस करने होते हैं. इन द कोर्स ऑफ द टर्म एवरी चाइल्ड हैज वन ब्लाइंड डे, वन लेम डे, वन डेफ डे एंड वन म्यूट डे. सो नाउ मिस बीम सेज कि हमारे पूरे ईयर में हर स्टूडेंट को एक दिन के लिए ब्लाइंड होना पड़ता है, एक दिन के लिए क्रिपल और लेम होना पड़ता है, एक दिन के लिए डेफ और एक दिन के लिए म्यूट. मीन्स दीज आर द फोर डेज दे हैव टू बी इन अ डिफरेंट कंडीशन. ड्यूरिंग द ब्लाइंड डे देयर आईज आर बैंडेज्ड एंड इट इज अ पॉइंट ऑफ ऑनर नॉट टू पीप. सो ये अब आगे एक्सप्लेन करते हैं और ये बताते हैं कि कौन से डे पे किस तरीके से बिहेव किया जाता है. ड्यूरिंग द ब्लाइंड डे, ब्लाइंड डे वाले दिन देयर आईज आर बैंडेज्ड, आंखों पे एक पट्टी बांध दी जाती है एंड इट इज पॉइंट ऑफ ऑनर, और ये एक ऑनर की बात हो जाती है कि आप उस पट्टी के थ्रू उनको ऊपर करके नहीं देखेंगे. द बैंडेज इज पुट ऑन ओवर नाइट सो दैट दे वेक अप ब्लाइंड. और बैंडेज रात को जब बच्चे सो जाते हैं तब बांधी जाती है ताकि जब वो उठे तभी से उनको एक ब्लाइंडनेस का फील आए. दिस मीन्स दैट दे नीड असिस्टेंस इन एवरीथिंग. मीनिंग ऑफ द वर्ड असिस्टेंस इज हेल्प. सो दिस मीन्स कि जैसे ही वो उठते हैं उन्हें सुबह से ही किसी की हेल्प लेनी पड़ेगी एंड अदर चिल्ड्रन आर टोल्ड टू हेल्प देम एंड लीड देम अबाउट. और दूसरे बच्चों को ये इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं कि वो उनकी हेल्प करें और उनको पॉइंट ए से पॉइंट बी जाने में हेल्प करें. इट इज एजुकेटिव टू बोथ ऑफ देम और ये दोनों को वैल्यूज सिखाता है. द ब्लाइंड एंड द हेल्पर्स, ब्लाइंड को भी वैल्यूज सिखाता है और जो हेल्प करते हैं उनकी उनको भी ये वैल्यूज सिखाता है. एवरीवन इज वेरी काइंड, मिस बीम कंटिन्यूड. मिस बीम ने आगे बोला कि यहाँ सभी बच्चे बहुत काइंड हैं. इनिशियली चिल्ड्रन थिंक इट इज अ जोक एंड टेक इट लाफिंगली. सो वो कह रही है कि स्टार्ट जब होता है, इनिशियली मीन्स स्टार्टिंग में सभी बच्चे ये सोचते हैं कि ये एक मजाक है और बहुत लाइटली उसको लेते हैं. बट बिफोर द डे इज ओवर, बट दिन कंप्लीट पूरा होने से पहले द डिफिकल्टी रियलिटी ऑफ द डिसेबिलिटी बिकम्स क्लियर इवन टू द लीस्ट थॉटफुल. बट जो जैसे जैसे दिन कंटिन्यू होता जाता है और वो एंड की तरफ बढ़ता है, हर स्टूडेंट को ये क्लियर हो जाता है कि इट इज वेरी डिफिकल्ट to live a normal life if you are disabled in a certain way. The blind day is of course really the worst, but some of the children tell me that the mute day is the most frightening. So Miss Beam says ki blind day sabse zyada pareshan karne wala hota hai because aap dekh nahi sakte, aapko hamesha dar laga rehta hai ki aap kisi wall se na takra jaye ya kisi cheez pe gir nahi jaye. But kuch bacche hamesha ye kehte hain ki blind day nahi mute day. Means कि जिस दिन एकदम चुप रहना हो, as in a manner of speaking कि मौन व्रत जिस दिन रखना हो, वो वाला डे सबसे ज़्यादा frightening होता है. There of course the children must use only willpower because the mouth is not bandaged. और वो दिन इसलिए मुश्किल होता है because eyes पे bandage होता है but mouth के ऊपर कोई कपड़ा नहीं लगा होता. तो उन्हें अपने mind की power को, अपने willpower को use करके चुप रहना होता है पूरे दिन. एंड फॉर चिल्ड्रन इट इज नॉट वेरी इजी टू बी क्वाइट. बच्चों के लिए चुप रहना बहुत मुश्किल काम होता है. नाउ कम डाउन टू द गार्डन एंड सी फॉर योरसेल्फ हाउ द चिल्ड्रन लाइक इट. नाउ मिस बीम इनवाइट्स द ऑथर कि वो उनके साथ नीचे गार्डन में चले और बच्चों से बात करें और देखें कि बच्चे किस तरीके से इसको अप्रिशिएट करते हैं. मिस बीम लेड मी डाउन टू वन ऑफ द बैंडेज्ड गर्ल्स. एक लड़की के पास लेके गए जिनकी आंखों पे पट्टी बंधी हुई थी. हु लुक्ड वेरी चीयरफुल बट वो बहुत खुश नजर आ रही थी. हेयर इज अ जेंटलमैन हु हैज कम टू टॉक टू यू सेड मिस बीम एंड लेफ्ट अस. सो मिस बीम ने उनको इंट्रोड्यूस करवाया कि यहाँ पे एक पर्सन आए हैं, आपसे बात करना चाहते हैं. एंड देन मिस बीम लेफ्ट और मिस बीम वहां से चले गए. डोंट यू एवर पीप आई आस्क्ड. और उन्होंने उस छोटी बच्चे से पूछा कि क्या आप कभी देखते नहीं है क्या इस पट्टी को ऊपर उठा के, इन ऑर्डर टू स्टार्ट द कॉन्वर्सेशन. सो कॉन्वर्सेशन स्टार्ट करने के लिए उन्होंने उनसे पूछा कि क्या आप कभी इस चीटिंग करते हैं इन अ शॉर्ट मैनर. ओ नो शी एक्सक्लेम्ड. और उन्होंने, बच्चे ने तुरंत जवाब दिया कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, दैट वुड बी चीटिंग. बच्चे ने कहा कि ये चीटिंग होगी और मैं चीट नहीं करती. बट आई हैड नो आइडिया इट वॉज सो डिफिकल्ट टू बी ब्लाइंड. सो कि उन्हें नहीं पता था कि ब्लाइंड होना इतना डिफिकल्ट होता है. यू कैनॉट सी अ थिंग, कुछ भी दिखाई नहीं देता.
वन फील्स वन इज गोइंग टू बी हिट बाय समथिंग एवरी मोमेंट, और आपको हर सेकंड ये फील आती रहती है, हमेशा ये फीलिंग होती है कि आप कभी ना किसी चीज से टकरा जाएंगे. सिटिंग डाउन इज सच अ रिलीफ, लेकिन जब आपको बैठने को मिलता है तो बहुत शांति होती है. नाउ इसने इज सेइंग, और ये किस लिए कह रही है, दैट इज इम्पोर्टेंट. वेन यू आर ब्लाइंड, जब आप देख नहीं सकते तो आपको ये नहीं पता होता कि आप किसी चीज से कितना दूर है, और आपको हमेशा ये डर लगा रहता है कि आप किसी चीज से टकरा जाएंगे. बट जब आप बैठ जाते हैं तो यू नो कि यू आर सिटिंग ऑन अ चेयर और सिटिंग. आर योर गाइड्स काइंड टू यू, आई आस्क्ड. ऑथर ने पूछा कि आपको जो गाइड करते हैं क्या वो आपके साथ काइंडली बिहेव करते हैं कि नहीं, काइंडनेस शो करते हैं कि नहीं. छोटी बच्चे ने जवाब दिया, प्रीटी गुड बट नॉट एज केयरफुल एज आई शैल बी व्हेन इट्स माय टर्न. दोज हू हैव बीन ब्लाइंड ऑलरेडी आर द बेस्ट. इट्स टेरेबल नॉट टू सी. आई विश यू वुड ट्राई. छोटी बच्ची ने जवाब दिया कि हाँ वो काफ़ी अच्छे हैं, बट बिकॉज मैं इसके थ्रू जा चुकी हूँ, मतलब मैं एक ब्लाइंड की तरह बिहेव कर चुकी हूँ, तो मुझे पता है कि जब मेरी टर्न आएगी तो मुझे कितना केयरफुल होना है. एंड एट द लास्ट शी सजेस्ट कि दिखाई नहीं देना एक बहुत टेरेबल, टेरेबल मीन्स समथिंग दैट इज नॉट गुड, समथिंग दैट इज वेरी बैड. सो शी सेज कि दिखाई नहीं देना एक बहुत ही बुरी चीज़ है. एंड आई विश यू वुड ट्राई, और मैं विश करती हूँ कि काश आप भी ट्राई करें इस चीज़ को. नाउ द ऑथर सेज, शैल आई लीड यू एनीवेयर. ऑथर ने उनसे पूछा कि क्या मैं आपको कहीं लेके जाऊँ. एंड द लिटिल गर्ल सेड, ओ यस लेट्स गो फॉर लिटिल वॉक, कि एक छोटे सी वॉक पे चलते हैं. ओनली यू मस्ट टेल मी अबाउट थिंग्स, बट आप मुझे हर चीज़ के बारे में बताएंगे. आई शैल बी सो ग्लैड व्हेन टुडे इज ओवर, और आज का दिन जब कंप्लीट हो जाएगा तो मुझे बहुत खुशी होगी. The other bad days can't be half as bad as this. And now the girl says कि जो बाकी के बुरे दिन होंगे वो इस दिन के comparatively बुरे नहीं हो सकते, ये दिन ज़्यादा बुरा है. And she says this because उसको अब लग रहा है कि एक blind की life कितनी hard है. And that was the entire motive of this exercise. जो इनको ये blind day दिया गया था, ये सिर्फ इस चीज़ के लिए दिया गया था कि उनको पता चले कि कितना मुश्किल होता है एक ब्लाइंड पर्सन के लिए अपनी लाइफ जीना. सो वो बोलती हैं कि ये दिन बहुत हार्ड था, इसके कंपैरेटिव जो भी बुरे दिन आएंगे मैं उनके थ्रू निकल जाऊंगी बिकॉज मैंने इस दिन को पार कर लिया. हैविंग अ लेग टाइड अप एंड होपिंग अबाउट ऑन क्रचेस इज ऑलमोस्ट फन आई गेस. हैविंग एन आर्म टाइड अप इज अ लिटिल बिट मोर ट्रबलसम. नाउ द गर्ल गोज ऑन एंड शी सेज कि जब पैर हम क्रिपल वाला डे होता है तो हमारे पैर टाइड अप होते हैं, लेग्स को टाई कर दिया जाता है. एंड होपिंग अबाउट ऑन अ क्रच इज ऑलमोस्ट फोन, और क्रचेज की मदद से इधर से उधर जाना, होपिंग वर्ड का यूज किया गया है. एंड होपिंग इज यूज्ड फॉर रैबिट्स, तो वो एक रैबिट्स की तरह इधर से उधर जंप कर करके जाते हैं, और बच्चों के लिए वो एंटरटेनिंग होता है. तो वो बोलती है कि हमारे लिए वो मजे की बात होती है. हैविंग एन आर्म टाइड अप इज अ लिटिल मोर ट्रबलसम, बट अगर हमारा आर्म टाइड कर देते हैं, हाथ को बांध देते हैं, तो ज्यादा इश्यू आता है बिकॉज यू हैव टू गेट योर फूड कट अप फॉर यू एंड सो ऑन. बिकॉज जब आपके हाथ नहीं होते तो आपको किसी और की मदद लेनी होती है खाना खाने के लिए. बट इट डजेंट रियली मैटर, लेकिन ज्यादा मुश्किल नहीं होता बिकॉज उनकी हेल्प कर देते हैं. एंड एज फॉर बींग डेफ फॉर अ डे, लेकिन जब डेफ डे की बात आती है, एंड डेफ इज अ पर्सन हु कैनॉट हेयर, तो जब इनके ईयर्स को कवर कर दिया जाता है ताकि इनको कुछ सुनाई ना दे, आई वोंट माइंड दैट, मुझे वो बुरा नहीं लगेगा. द लिटिल गर्ल सेज कि एक दिन के लिए अगर सुनाई नहीं भी देगा तो मुझे कोई इशू नहीं है, एटलीस्ट नॉट मच, ज्यादा तो इशू नहीं होगा. बट बींग ब्लाइंड इज सो फ्राइटनिंग, मीनिंग ऑफ द वर्ड फ्राइटनिंग इज डरावना. सो शी सेज बट ब्लाइंड होना मुझे ज्यादा डराता है. My head aches all the time. मेरे सर में दर्द हो जाता है इसकी वजह से, just from trying hard to avoid things that probably aren't even there. सिर्फ यही सोच के सर दर्द हो जाता है कि अब मैं किसी चीज से टकरा ना जाऊं, या फिर दिमाग में ये चलता रहता है कि यहाँ भी कोई चीज रखी हुई है, यहाँ भी कोई सामान रखा हुआ है और मैं उनसे टकरा जाऊंगी. मीन्स उनको डर लगा रहता है हर सेकेंड. Where are we now? और then she asks कि हम अब कहाँ पहुंच गए. Then the author replies, in the playground. कि हम playground में पहुंच गए, going towards the house. हम घर की तरफ जा रहे हैं. Miss Beam is walking up and down the terrace with a tall girl. और Miss Beam terrace पे walk कर रही हैं एक
टॉल गर्ल के साथ, एक गर्ल है जिसकी हाइट काफी है. वॉट इज द गर्ल वेयरिंग, माई कंपेनियन आस्क्ड. कंपेनियन मीन्स समबडी हु इज अ पार्टनर इन अ जर्नी. सो द गर्ल आस्क्स वॉट इज द गर्ल वेयरिंग. सो दूसरी वाले टॉल गर्ल थी उसके बारे में पूछती हैं कि वो लड़की क्या पहने हुए है. एंड द आंसर वॉज अ ब्लू स्कर्ट एंड अ पिंक ब्लाउज. एक ब्लू स्कर्ट पहनी है और उसमें टॉप है पिंक कलर का. आई थिंक इट्स मिली, शी सेड. तो उस गर्ल ने, छोटी वाली बच्ची ने जवाब दिया कि उसका मुझे लगता है कि वो मिली है. वॉट कलर इज हर हेयर. एंड नाउ फर्दर शी इंक्वायर्स, आगे उन्होंने पूछा कि उनके हेयर का कलर है, कैसा है. एंड द आंसर वॉज वेरी लाइट, आई सेड. उन्होंने कहा, ऑथर जो थे, कि उस हेयर कलर काफी लाइट है. यस दैट इज मिली, शी इज द हेड गर्ल, शी इज वेरी पोलाइट. सो नाउ शी हैज रिकग्नाइज्ड बाय हर फिजिकल ट्रेट्स कि वो कपड़े कैसे पहनती है, उनका हेयर कलर कैसा है, उनकी हाइट कैसी है. ये सिर्फ डिस्क्राइब करने की वजह से छोटी बच्ची ने ये बता दिया कि उसका नाम मिली है. एंड नाउ शी सेज कि शी इज वेरी पोलाइट एंड शी इज द हेड गर्ल, कि वो स्कूल की हेड गर्ल है और उनका बिहेवियर बहुत पोलाइट है. देयर इज एन ओल्ड मैन टाइंग अप रोजेस, आई सेड. और आगे फिर ऑथर ने उनको एरिया के बारे में बताते हुए बताया कि ये एक, यहाँ पे एक बूढ़े इंसान है, व्यक्ति है, ये काम कर रहे हैं. ही इज टाइंग अप रोजेस, मीन्स वो रोजेस के जो प्लांट्स हैं उनकी केयर कर रहे हैं. यस दैट इज पीटर, ही इज द गार्डनर, ही इज हंड्रेड ऑफ ईयर्स ओल्ड. सो नाउ द लिटिल गर्ल सेज कि हाँ वो पीटर है, वो गार्डनर है और वो कम से कम 100 साल पुराने हैं और 100 साल से भी ज्यादा बूढ़े हैं. सो लिटिल गर्ल डजंट नो कि एज कितनी है उनकी, बट वो इतने बूढ़े लगते हैं उनको कि वो कह रही है कि सैकड़ों साल पुराने हैं, बट दैट कैन नॉट बी, सो इट्स अ जोक. एंड हेयर कम्स अ डार्क गर्ल इन रेड ऑन क्रचेस. नाउ शी इज द ऑथर अगेन सेज एंड हेयर कम्स अ डार्क गर्ल इन रेड ऑन क्रचेस. इट मीन्स एक डार्क कलर की लड़की रेड ड्रेस में क्रचेस की हेल्प से चल रही है. नाउ द लिटिल गर्ल रिप्लाइज यस, शी सेड That is Beryl. और उस लड़की का नाम क्या बताते हैं? The girl's name is Beryl. And so we walked on. And in guiding this little girl, I discovered that I had grown more thoughtful already than usual. And so we walked on. और ऐसे ही वो आगे चलते रहे और वो उस लड़की को गाइड करते रहे. और जब वो गाइड कर रहे थे तो उन्हें ये पता चला, ये एहसास हुआ कि बिकॉज वो सिर्फ इसकी हेल्प कर रहे हैं एक छोटी बच्ची की, इस हेल्प करने की वजह से वो एक ज्यादा अच्छे पर्सन बन चुके हैं, वो ज्यादा सोच रहे हैं इनके बारे में. आई ऑल्सो रियलाइज दैट हैविंग टू डिस्क्राइब द सराउंडिंग्स टू अनदर मेक्स देम मोर इंटरेस्टिंग. और बिकॉज उन्होंने पूरे सराउंडिंग को डिस्क्राइब भी किया, इसकी वजह से वो खुद उस सराउंडिंग को ज्यादा अप्रिशिएट कर रहे थे. और इसका डीपर मीनिंग ये होगा कि बिकॉज हम हमारी लाइफ में इतने बिजी रहते हैं कि हमारे पास टाइम ही नहीं है हमारे सराउंडिंग्स को देखने का. एंड बिकॉज ऑफ द सेम रीजन एक इंटरेस्टिंग चीज अगर हो भी रही होती है तो हम उस पर ध्यान नहीं देते, बट जब हम रुक के और किसी को उसके बारे में बताते हैं तब हमें खुद को उसकी इंपॉर्टेंस का पता चलता है और उसको अप्रिशिएट कर पाते हैं. When Mrs. Beam came to release me, I was sorry to go and said so. So end में जब Mrs. Beam आई उनको छोड़ने के लिए कि सर थैंक यू फॉर योर विजिट, Now you may leave. तो उन्होंने कहा, the author said कि this is a very good program and I am sad to leave. मैं यहाँ से जाना नहीं चाहता. And she said with a little surprise कि really means she believed him. And it was a unique reply from somebody. And she said then there is something in my system after everyone. कि मेरे system में सभी के लिए कुछ ना कुछ सीखने के लिए है. And in this short time author became a better person and this is the lesson students for you all. You have to think that what would happen if you could not see for a day, if you could not hear for a day, if you could not speak for a day, how would your life be? So whenever you see a person who cannot do something or who is uniquely abled, please never make fun of them. Try to understand the world from their point of view because bahut mushkil hota hai. It is not easy कि कभी भी हम से, for example, your legs don't work as fine. So you take extra time. But somebody makes fun of you, तो फिर अच्छा नहीं लगता. So don't be that person जो मजाक बनाता है दूसरे का. Be better than that and learn from this chapter.